हेलो गाइस, मैं आपका दोस्त हिमांशु। तो गाइस स्वागत है आपका हिमांशु इलेक्ट्रॉनिक ब्लॉग में। तो गाइस आज मैं आपको ये 4440 का जो है एम्पलीफायर है, इसे सही करना सिखाऊंगा। तो गाइस इसमें क्या है प्रॉब्लम है, तो गाइस इसकी जो एक आईसी की जो आवाज़ है वो थोड़ी बैठी हुई है, आईसी का गला घुटा हुआ है। तो वो आईसी हम गाइस चेंज करेंगे। और जो है इसका जो ब्लूटूथ कार्ड है वो बार बार कट मारे जा रहा है। तो गाइस वीडियो को पूरा देख कर जाना और आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी बिल्कुल 100%। किसी परसेंट की भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी जरा सी भी। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए गाइस मैं करता हूँ शुरुआत। तो गाइस इसे मैं ये बोल्ट को खोल लेता हूँ। इस बोल्ट को खोलने से ये जो है मेरी प्लेट खुल जाएगी। तो चलिए मैं इसे खोल रहा हूँ। तो गाइस इधर मैं बड़ा प्लास पकड़ लेता हूँ, क्योंकि इस छोटे प्लास से ये है बोल्ट नहीं खुल पाया। तो बड़े प्लास से मैं इसे ढीला कर लेता हूँ और फिर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे मैं खोल लेता हूँ। तो चलिए गाइस इसे मैं खोल रहा हूँ। और गाइस इसकी जो आवाज़ है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगी, काफ़ी बेहतर नहीं, बेहतर से भी बेहतर हो जाएगी। तो चलिए गाइस मैं इसे खोल लेता हूँ और फिर आपको इसे टेस्ट कराता हूँ कैसे चल रही है। तो गाइस देख सकते हैं ये जो है डेक मैंने खोल ली है, डेक या एम्पलीफायर जो भी आप बोल सकते हो। डेक तो खैर गाइस इसे नहीं बोला जा सकता, वो इसलिए क्योंकि कैसेट इसमें नहीं चलती है, ये ब्लूटूथ कार्ड से चलता है या फिर एचडी कार्ड से चलता है। तो गाइस देख सकते हैं ये जो बैटरी का तार है इसके प्लस माइनस। तो गाइस सबसे पहले हम इसमें जोड़ेंगे बैटरी की वायर 12 वोल्ट डीसी। तो गाइस ये हमारी बैटरी की वायर है। ये हमारा गाइस प्लस माइनस देख कर जोड़ना होता है, क्योंकि अगर किसी ड्रैग में एम्पलीफायर में अगर डाईबोर्ड नहीं लगा हुआ होता है तो गाइस ये उड़ जाता है, जो है दिक्कत आ जाती है, आईसी फूक सकती है, कार्ड भी फूक सकता है ब्लूटूथ वाला। तो गाइस इसलिए हमें तार जो है बैटरी का देख कर लगाने हैं प्लस माइनस। तो चलिए गाइस मैं जो प्लस माइनस तार जोड़ लिए हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये जो है इसमें लाइट आ गई है, लेकिन लाइट आ तो रही है लेकिन वो बीच बीच में कट मार रहा है कार्ड। तो गाइस इसका भी कोई ना कोई कारण है जो ये कट मार रहा है। तो गाइस पहले तो हम इसका कट सही करेंगे और पहले मैं इसमें जोड़ लेता हूँ एक स्पीकर आपको चला के दिखाने के लिए कि गाइस पूरा जो हमारा 4440 प्लेट है वो पूरी ही कट मार रही है, खाली कार्ड हमारा कट मार रहा है। तो गाइस चलिए अब हम करते हैं थोड़ा सा वॉल्यूम को फुल। तो देख सकते हैं ये जो है हमारा स्पीकर के साथ साथ वो ब्लूटूथ कार्ड के साथ साथ स्पीकर भी जो है कट मार रहा है। तो चलिए गाइस पहले हम करेंगे इसकी कट प्रॉब्लम को दूर। तो चलिए तो इसे प्लेट को कर लेते हैं हम उल्टा, देख सकते हैं। तो गाइस पहले हम देखेंगे इसके बैटरी के तार, बैटरी के तो गाइस पहले हम देख लेते हैं इसके कार्ड के सप्लाई वाले तार 5 वोल्ट वाले। तो देख सकते हैं देख लीजिए कट मारा जा रहा है। तो गाइस इसका मैंने बड़ा तार रखा हुआ है, मैंने बड़ा तार नहीं लगाया तो इसका कट सही हो जाएगा। तो चलिए पहले हम इसका टाका मैंने वाले तार का। और ये अब हमारा एम्पलीफायर बंद करने लगा है। तो चलिए गाइस पहले मैं जोड़ता हूँ इसका माइनस वाला तार। तो माइनस वाला तार तो फिर अब मैं करता हूँ इसकी ब्लूटूथ कनेक्ट। तो गाइस इसकी ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए मैंने ब्लूटूथ खोल लिया और कनेक्ट कर ली है। तो चलिए ये माइनस वाला तार मैं यहाँ लगा लेता हूँ। ग्राउंड होता है गाइस, कहीं भी लगा दीजिए, ग्राउंड तो पहचान अलग से ही हो जाती है, वो हर जगह जो है घुमा हुआ होता है माइनस। तो गाइस मैंने ग्राउंड पे लगा दिया और ये जो है हमारा कार्ड ओके हो गया। तो गाइस कट प्रॉब्लम तो इसकी दूर हो गई है। और उसके बाद में हमें देख लेना है हमारी जो है आईसी वर्क कर रही है कि नहीं। तो गाइस आईसी वर्क तो कर रही है, लेकिन तो गाइस जिस तरह की इसमें आवाज़ आनी चाहिए उस तरह की आवाज़ इसमें बिल्कुल नहीं आ रही। तो चलिए मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। इसमें चल लिया इसमें पता चल गया। गाइस चलिए देख सकते हैं ये मैंने जो है इसके ऑडियो के तार हटा लिए हैं। ठीक है गाइस, ऑडियो के तार हटाने के बाद मैंने ग्राउंड लगा दिया हर एक। फिर मैं गाइस इसकी आईसी की मेन पिन पर देता हूँ जिससे हमारी ऑडियो जाती है। तो गाइस मैं इसकी सब में लास्ट की पिन पर ऑडियो दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं हमारा फिर भी किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तो हमें गाइस आईसी को बदलना पड़ेगा। और ये हमारी नई आईसी है जो इसमें हम डालेंगे। इसकी जो मेरा पास वाली साइड है, इधर वाली जो आईसी है वो वाली आईसी प्रॉब्लम है। तो गाइस चलिए मैं इस आईसी को जो चेंज करूँगा। तो गाइस चलिए आईसी को फटाफट चेंज करके आपको मैं दिखा देता हूँ। चलिए गाइस
मैं इसे जो है स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेता हूँ। तो गाइस इसमें जो है 2 पेच हैं, फिलास से पकड़ना पड़ा क्योंकि गाइस पेच जो है अच्छे खिंच हो जाते हैं। जितने अच्छे खिंच हो जाएंगे उतना ही गाइस हमारी आईसी जो है कम हीट होगी और अच्छा चलेगी। तो चलिए गाइस ये तीनों पेच मुझे खोलने पड़ेंगे क्योंकि ये गाइस एक ही हीट सिंक है दोनों आईसी पर। तो चलिए मैं इसे खोल रहा हूँ और गाइस फटाफट से हम इसे खोल लेते हैं। और गाइस इधर तीसरा, इसको भी हम फटाफट से खोल लेते हैं। तो गाइस ये भी हमारी जो है खुल गया है। और इसके बाद में गाइस जो हमारी आईसी है वो हमारी ये वाली आईसी बदलेंगे। तो गाइस इस आईसी को बदलने के लिए पहले हम इस पर सोल्डिंग करके इस आईसी को निकाल लेंगे। तो गाइस इस प्रकार से तो जो है आईसी निकालने की कोशिश करता हूँ, लेकिन गाइस मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार से ये निकलेगी क्योंकि गाइस सोल्डिंग जो है वहीं की वहीं लगे जा रही है। तो गाइस क्या करूँगा, आईसी तो गाइस हमारी ख़राब है ही, तो मैं क्या करूँगा, जो कैंची लूँगा, कैंची हो या कटर हो जिससे भी हम तार छीलते हैं उसकी मदद से जो है मैं इसे काट दूँगा। तो गाइस चलिए कैंची की मदद से मैं जाऊँ इसकी सारी लैग काट देता हूँ। तो गाइस इस आईसी में जो है 14 लैग होती है, 14 की 14 लैग में ये काट दे रहा हूँ। और फिर इसमें गाइस इसके जो है प्रिंट साफ़ करके इसमें नई आईसी डालूँगा। तो चलिए मैं इसकी जो है एक पिन इसकी बाहर निकाल लेता हूँ आईसी की। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैंने जो है इसकी सारी आईसी के पॉइंट सब साफ़ कर लिए हैं। उसके बाद मैं नई आईसी लूँगा और नई आईसी की पिन सारी सीधी करके इसमें बिठा लूँगा और फिर इस पर सोल्डिंग करके नई आईसी को लगा दूँगा। चलिए गाइस इस प्रकार से जो है हमें आईसी लगानी है जिससे कि हमारे दोनों स्क्रू भी सही जगह पर आ जाएं। देख सकते हैं यहाँ जो हमारी आईसी लगेगी। और उसके बाद मैं गाइस इस पर सोल्डिंग एक लैग पर इसकी सोल्डिंग करना स्टार्ट करूँगा। तो चलिए मैं इस पर सोल्डिंग भी कर लेता हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको इसको जोड़कर इसकी साउंड टेस्टिंग। गाइस आपको इस बात का ध्यान रखता है इसकी जो जितने भी प्रिंट है आपस में शॉर्ट ना रहे, अच्छी तरह से सोल्डिंग करके अच्छी तरह से हमें साफ़ कर लेना है, नहीं तो ये शॉर्ट हो जाएगी और जो आईसी वर्क नहीं करेगी और फूक जाएगी। तो गाइस अच्छी तरह से इसे हमें साफ़ कर लेना है जितना अच्छा हो सके। और उसके बाद में हमें इसकी हीट सिंक खींचनी है। तो हीट सिंक खींचने के बाद हम इसे टेस्ट करेंगे कि ये जो है वर्क करने लगी है कि नहीं। तो चलिए गाइस हम इसके स्क्रू भी लगा लेते हैं और फिर इसको करते हैं टेस्ट। तो गाइस चलिए हम इसके स्क्रू भी अच्छी तरह से लगा लेते हैं और जितना हो सके हम इसे खींच लेंगे और फिर इसके तार जोड़कर इसे टेस्ट करेंगे। तो चलिए इसके मैं स्क्रू खींच लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ इसके टेस्ट। तो चलिए और
और जो गाइस हमने इसके ऑडियो के तार वहाँ से हटाए थे, ये हमें ऑडियो पॉइंट पे लगाने हैं जहाँ से हमारा इसका बीटी भी चलने लगेगा, मतलब कि बेस ट्रबल भी चलने लगेगी। तो गाइस यहाँ हमारी तीनों तारों की इसकी ऑडियो दे रखी है। तो यहाँ पर मैं बीच वाला ग्राउंड है और साइड वाले दोनों लेफ़्ट राइट है वो लगा दूँगा। और चलिए फिर मैं इसके तार जोड़कर इसकी करूँगा टेस्टिंग। तो चलिए इसके बैटरी के तार में जोड़ लेता हूँ और फिर ब्लूटूथ कनेक्ट करके इसकी हम टेस्टिंग करने लगेंगे। और स्पीकर के तार भी जोड़ रहा हूँ। तो चलिए गाइस अब हम कर लेते हैं इसकी साउंड टेस्टिंग। तो बाकी गाइस हमने कनेक्शन सारे जो है वो जोड़ लिए, तो चलिए इसकी साउंड टेस्टिंग करते हैं। तो गाइस आप लोगों ने देखी साउंड टेस्टिंग। तो गाइस साउंड टेस्टिंग अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना।